अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर एमी बलोच और आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसी चीज़ के बारे में जो तकरीबन हर घर के किचन में मौजूद होती है, लेकिन इसके फ़वाइद के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। मैं बात कर रहा हूं लौंग की, जिसे अंग्रेज़ी में क्लोव कहा जाता है। लौंग छोटा सा खुशबूदार मिसाला ज़रूर है, मगर इसके अंदर सेहत के बेशुमार ख़जाने छुपे हुए हैं। साइंस के मुताबिक लौंग में कुदरती दरकश, जरासीम कश और सोजिश कम करने वाली खसूसियात पाई जाती हैं। यही वजह है कि लौंग को सेहत की बहुत सी मुश्किलात में बतौर कुदरती इलाज इस्तेमाल किया जाता है। सबसे पहला और मशहूर फ़ायदा है दांतों के दर्द में फौरी आराम। अगर कभी अचानक दांत में दर्द हो जाए, मसूड़ों से खून आए या सोजन हो जाए तो लौंग चबाना या इसका तेल लगाना फौरी आराम पहुंचाता है। ये मसूड़ों को जरासीम से बचाता है और दर्द कम करता है। लौंग मैदे के लिए भी एक बेहतरीन नेमत है। खाना खाने के बाद पेट भारी होना, गैस बनना, तेजाबियत या बदहजमी हो जाना, ये सब मसाइल लौंग से बेहतर हो सकते हैं। गर्म पानी में एक लौंग डालकर पीने से निज़ाम हाजमा बेहतर होता है और पेट की तकलीफ भी कम हो जाती है। इसी तरह लौंग नज़ला, खांसी और गले की खराश में भी बहुत मुफीद है। लौंग में कुदरती तौर पर जरासीम से लड़ने की सलाहियत मौजूद है, जो गले को आराम देती है, बलगम कम करती है और सांस लेने में आसानी पैदा करती है। लौंग की चाय सर्दियों में खास तौर पर बहुत फ़ायदा देती है। इसके अलावा लौंग मुदाफ़ियती निज़ाम यानी इम्यूनिटी को भी मजबूत बनाती है। बाकायदगी से मामूली मिकदार में लौंग का इस्तेमाल जिस्म को बीमारियों से लड़ने की ताकत देता है और जिस्म में खून की रवानी को बेहतर करता है। लेकिन याद रहे, लौंग बहुत ताकतवर मिसाला है, इसलिए ज़्यादा इस्तेमाल नुकसान दे सकता है। रोज़ाना 1 या 2 लौंग से ज़्यादा इस्तेमाल न की जाए। हामला ख़वातीन, जिगर के मरीज़ और छोटे बच्चे डॉक्टर के मशवरे के बगैर लौंग का इस्तेमाल न करें। आखिर में यही कहूँगा कि लौंग एक छोटी सी चीज़ है, लेकिन अगर सही मिकदार में इस्तेमाल की जाए तो ये एक कुदरती दवा का काम कर सकती है। अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में लौंग को समझदारी से इस्तेमाल करें और अपनी सेहत में वाज़िया बेहतरी महसूस करें। मज़ीद हमारी वीडियोस देखने के लिए चैनल के मेन पेज पे वीडियोस वाले सेक्शन में जाएं, वहाँ पे बहुत सी वीडियोस आपकी मुंतज़िर हैं। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि नई आने वाली वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहे, कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।